खांसी भी हो सकती है, सबको होती है, ठीक हो जाती है। लेकिन कुछ एक तरीके की खांसी ऐसी होती है कि अगर है तो थोड़ा सावधानी बरतिए और डॉक्टर से मिलिए, दिखाइए, कुछ और भी हो सकता है। और किस तरीके की खांसियों में ज़्यादा सावधानी रखनी है, ये हम आज बात कर रहे हैं। सबसे पहले शुरू करते हैं कि अगर आप स्मोकर हैं, सिगरेट पीते हैं और आपको खांसी है, बहुत दिन से खांसी है, ठीक नहीं हो रही है, तो सावधान हो जाइए, डॉक्टर से मिलिए, सिगरेट तो बंद कीजिए ही। ये एलर्जी की वजह से हो सकता है, या आपकी सांस के नलियों में कोई गड़बड़ी ऐसी आ गई है, एस्मा जैसा हो रहा है, नलियाँ सिकुड़ रही हैं, उसकी वजह से हो सकता है, या कि फिर कैंसर भी हो सकता है। तो अगर सिगरेट पीते हैं, खांसी है, तो एकदम सावधान हो जाइए। कोई भी खांसी जो कि 14 दिन से ज़्यादा तक रहती है, ये सामान्य खांसी नहीं है। इसके लिए देखना होगा, जांच करनी होगी, बहुत तरीके की चीज़ें हैं। और सबसे इसमें जो सामान्य चीज़ है वो है ट्यूबरकुलोसिस। टीबी के बारे में मैं ये बता दूं कि टीबी का इन्फेक्शन भारत में और आसपास के देशों में लगभग सबको ही होता है। और इससे कोई बड़ा छोटा, अच्छे परिवार का, गरीब परिवार का, ये सब कोई बात नहीं है, किसी को भी हो सकता है, सबको ही होता है। इसलिए टीबी की संभावना को इग्नोर नहीं कर सकते हैं। खांसी रहता है, साथ में आपको स्वेटिंग होती है, बहुत ज़्यादा पसीने आ रहे हैं, तो ये भी टीबी का एक लक्षण होता है। और इसके अलावा भी और कुछ एक चीज़ें होती हैं। फिर से खांसी भी है और बड़ी तेज़ी से हाल के कुछ एक दिनों में आपका वज़न कम हो गया है, तो फिर से ये टीबी का एक संभावना बताता है। इसके अलावा कैंसर और दूसरी चीज़ों की भी संभावना है। खांसी के साथ वजन का कमना, डॉक्टर से मिलना है। बुखार भी रह रहा है खांसी के साथ, तो इसका मतलब है कि इन्फेक्शन हो रहा है, कहीं फेफड़ों में या सांस की नलियों में या गले में कहीं पे इन्फेक्शन हो रहा है, दवाइयों की ज़रूरत पड़ सकती है। साथ ही ट्यूबरकुलोसिस में भी, टीबी में भी मैं फिर से कह रहा हूँ कि बुखार रहता है खांसी के साथ। बुखार हल्का भी बुखार हो सकता है, ज़्यादातर मामलों में टीबी का बुखार हल्का ही होता है और शाम के वक्त में होता है। सांस लेते वक्त या सांस छोड़ते वक्त अगर गले से आवाज़ आ रही है, जिसको कि हम लोग स्ट्राइडर कहते हैं, किसी भी तरह की अगर आवाज़ आ रही है सांस लेते छोड़ते वक्त, तो ये भी एक डॉक्टर से मिलना होगा। बहुत सारी संभावनाएं हैं, ट्यूमर है, कुछ कैंसर है, दूसरी भी बीमारियां हैं जो कि ट्यूमर या कैंसर नहीं हो सकती हैं। लेकिन अगर आवाज़ आ रही है सांस लेते वक्त, सांस छोड़ते वक्त, तो आपको डॉक्टर से मिलना ही है। पैरों में सूजन आ गई है, पैर फूल रहा है या चेहरा फूल रहा है, खांसी है, तो इसका मतलब है, हो सकता है, संभावना है कि आपको हार्ट की बीमारी है, शरीर में पानी जम रहा है। किडनी की बीमारी में भी शरीर में पानी जमता है और खांसी आ सकती है। खासकर अगर रात के वक्त में खांसी आती है, सोए हुए हैं, लेटे हुए हैं, उस वक्त खांसी आती है, तो ऐसी खांसी हार्ट की बीमारी को ज़्यादा इंगित करती है। खांसी के साथ सांस लेने में तकलीफ आ रही है, तो ये बहुत सारी बीमारियों के साथ की तरफ क्या करती है। इसलिए सांस की तकलीफ है तो आज डॉक्टर को दिखाएंगे, कल दिखाएंगे, नहीं करना है। सांस की तकलीफ है, तुरंत इमीडिएट आप अस्पताल जाएं, डॉक्टर से मिलें। खांसने के बाद जो बलगम निकलता है, अगर ये बलगम भूरे रंग का हो गया है, हरे रंग का है, या बलगम से बदबू आ रही है, तो ये बता रहा है कि इन्फेक्शन है, जिसकी ज़्यादा संभावना है कि निमोनिया के इन्फेक्शन की ज़्यादा संभावना है। तो ऐसे लोगों को तुरंत डॉक्टर से मिलना होगा, एंटीबायोटिक देने की आवश्यकता होती है, जांच करके देखा जाएगा। खांसते खांसते चेहरा लाल हो जा रहा है, बहुत वायलेंट कफ है, बहुत ज़ोर ज़ोर से खांस रहे हैं, या बलगम को निकालने की कोशिश कर रहे हैं, बलगम नहीं निकल रहा है, कोई भी इस तरीके की अगर चीज़ आपके साथ हो रही है, तो ऐसी खांसी को भी इग्नोर नहीं कर सकते हैं, डॉक्टर से आपको दिखाना होगा, जांच करके दवाइयाँ चलेंगी। जो बातें आप समय के अभाव में अपने डॉक्टर से बात नहीं पूछ सकते हैं, ऐसे ही बातों को लेकर यूट्यूब पर ये चैनल है जिसका नाम है ऐप डॉक्टर, नाम दिख रहा हो, और ऐप डॉक्टर के नाम से ही प्ले स्टोर पर ये एप्लीकेशन है, जिसको डाउनलोड कीजिए, फ्री है और सारे वीडियो एक साथ हैं।